यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सभी लोग। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। मैं आपका भाई गौरव। तो आप देख रहे हैं 3D फार्मिंग वीडियो। तो आज हम अपने खेत में लेकर आए हैं अपने SMT को, मतलब कि नाट 11 को, क्योंकि आज हमें अपने खेत में निकालनी है भुस की ट्राली। तो भुस की ट्राली निकालने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। तो हम लेने वाले हैं ट्रॉली 3 और भूस भर लेते हैं और देखते हैं हमारे ट्रैक्टर में कितना जोर है। ज़्यादा लोड है, अरे आ जा यार। चलो गाइस निकालते हैं। तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। झोटा है हल्का फुल्का मारने में भाई। इसके बाद में हम अपने 3630 से ट्रैक्टर है अपने SMT का टोचन मारेंगे। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसी ही मज़ेदार वीडियो आपको देखने मिलती रहेंगी। भाई रिम बहुत कह रहे हैं भाई SMT। एक यार बेटे झोटा उठ गया भाई पूरा। तेरी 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 ले गया भाई, ले गया भाई लोंडा खींच के है तेरी। यार फर्राटे काट रहा कहते ओम फो दर्राटे काट रहा कहते दर्राटे काट दिए कहते भाई। यार बेटे आसमान से गिरी नहीं यार लोंडा बिल्कुल। यार हट जा मालिक बस। तो भाई हमारे HMT को 3630 वाइल ने हमें वो दिया है चैलेंज कि आजा मेरे 3630 को हरा के दिखा दे। तो हमने चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया है। हम क्या डर रहे हैं। तो चलिए अपने 3630 को लाते हैं जोड़ कर। कुछ कड़ा लगता है भाई 3630 भी। यहाँ बेटे कुछ लग रहा है भाई 3630 तो। चलिए हम ले लेते हैं अपने लिए बुलेरो, बैठेंगे बुलेरो में, फिर देखेंगे टोचन। मैडम बैठ बुलेरो में, गाना बहुत लगता है भाई। मैडम बैठ बुलेरो है। थोड़ी देर से स्टंट मारते हैं गाइस। स्टंट चेक करो तुम। इतने पहले तुम आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते। मैं स्टंट मार रहा हूँ इससे। कुछ मिले ना मिलो पूरा रजनो मिलेगी हर घर में। सिस्टम नहीं मानने वाला होगा तेरी। हाँ बेटे ओम फो एक पहिए पे घुमा दिया भाई। देख रहे हो, मतलब देख रहे हो कितनी खतरनाक रिस्क मार रही है। सिस्टम नहीं मानने तुम उसका। तो चलो भाई स्टंट हो तो जब करते हैं टोचन शुरू। 1 2 3 चलो। तो भाई यार हमारे 3630 ने टाइम भी ना दिया, 2 मिनट में ले गया उसे खींच के। सेकंड भी ना दिए। ओ उठ गया भाई ट्रैक्टर। कह रहा भाई हम भी हल्के में मत दिए, मैं भी है। तो ट्रैक्टर ऑफ कर दिया मैंने। सेकंड फिर से करते हैं। फर्स्ट मैच में तो हमारे साथ 30 ले गए थे। सेकंड मैच क्या। तो मैं सोच रहा हूँ थोड़ी सी टर्बो बढ़ाने की सोच रहा हूँ इसकी HMT। तो चलो चलते हैं। ओहो भाई थोड़ी सी जान, थोड़ी सी टक्कर होती है सेकंड मैच में। रुक जाओ पहले टर्बो बढ़ाता हूँ। HMT टर्बो बढ़ाते हैं पहले। वो तो उसका क्या चैन भी लग रही है तो भी यहीं से चल रहा है। थोड़ी टर्बो बढ़ा देते हैं हम। 500 है, 505 कर देते हैं। हो जाएगी ओके। अब देते हैं हमारा ट्रैक्टर ले पर जाएगा नहीं। ओहो ये तो फिर खींच गया यार। थर्ड मैच है हमारा 3630 खींच गया है। आई मीन 3611 में HMT नाट 11 खींच चुका है। आई होप आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी हो। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करें कौन कौन से ट्रैक्टर का